हेलो हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपनी सिलाई मशीन का रिव्यू। ये सिंगर की है और ये फुली ऑटोमेटिक मशीन है। ये 13 टाइप की स्टिचिंग देती है। आप इसको सेलेक्ट पैटर्न से घुमा करके किसी भी टाइप की सिलाई कर सकते हैं। अभी मैं आपको इसकी बोबिन्स को फिल करना दिखाऊंगी। इसमें इस तरह से धागे को लपेट लेना है और इसे बोबिन थ्रेडर है इसके अंदर फिट कर देना है। इसको अगर लेफ्ट साइड में करोगे तो ये घूमेगा नहीं, इसमें धागा फील नहीं होगा। इसको राइट साइड में करना है और प्रेशर फुट को प्रेस करना है। ये ऑटोमेटिकली अपने आप फुल हो जाएगा। अभी मैं आपको करके दिखाती हूँ। देखो अभी लेफ्ट में है, ये नहीं घूम रहा है, और राइट में करते ही ये ऑटोमेटिक चलने लगेगा। ये देखिए, इसको फुल करके इसको लेफ्ट साइड में कर देना है। इसमें बोबिन सिंपल मशीन की तरह ही शटल को फिक्स करना है और इसको फिट कर देना है। अगर शटल में धागा वगैरह फंस जाए तो यहाँ पे पेचकस की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बस आपको ये ब्लैक जो बटन दिख रहे हैं इनको राइट और लेफ्ट साइड में घुमा देना है और ये अपनी शटल निकल आएगी। अब मैं आपको जितने भी स्टिचिंग है इसमें वो सब करके दिखा देती हूँ। इसमें धागा डालना बिल्कुल आसान है। नॉर्मल सिलाई मशीन में धागा लेफ्ट या राइट से डलता है, इसमें एकदम फ्रंट साइड से जाता है। इस तरह से आप सुई को ऊपर नीचे करके नीचे वाले धागे को ऊपर ला सकते हैं। इसके साथ कुछ एसेसरीज आई हैं, वो मैं आपको भी दिखाती हूँ। ये 3 नीडल्स आई थी 14 नंबर की। ये बोबिन्स है, ये फाइबर की है और ये बटन बनाने के लिए प्रेशर फुट है और ये पिको करने का प्रेशर फुट है। अब मैं आपको बारी बारी एक एक करके सभी स्टिचिंग करके बता देती हूँ। ए सिलेक्टर पे सिलेक्ट करना है, एकदम स्ट्रेट स्टिचिंग करेगा जो नॉर्मल स्टिचिंग करने के लिए यूज में होती है। आपको कुछ नहीं करना है, बस सिलेक्टर को ए ऑप्शन पे करना है और लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं और सिलेक्टर को घुमाते जाइए, अपने आप स्टिचिंग आती जाएगी। अभी सी है, ये जिग जैग पैटर्न है। ये मशीन बिल्कुल लाइट वेट है और इसकी ऊपर वाली बॉडी जो है वो फाइबर बॉडी है और शॉक प्रूफ बॉडी है।
इजी टू यूज़ है। बस आप पैटर्न सेलेक्ट कर लीजिए और लेंथ अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लीजिए, आपका डिज़ाइन बन जाएगा। इसमें स्टिचिंग एकदम फिनिशिंग के साथ आती है। सलवार के पोंचे, मोरी, किसी भी टाइप की शर्ट में आप आसानी से डिज़ाइन बना सकते हैं, एकदम रेडीमेड जैसी लगेगी। ये फुली ऑटोमेटिक मशीन है, आपको इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस पैटर्न को सेलेक्ट करना है और लेंथ अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिए और ये अपने आप स्टिचिंग करती जाएगी। इसमें एक साइड में थ्रेड कटर भी दिया हुआ है, जिससे आपको बारी बारी कैंची नहीं उठानी पड़ेगी। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ सारे स्टिच हो गए हैं। इसमें प्रेशर फुट चेंज करना भी बहुत आसान है। पीछे जो प्रेशर फुट लीवर दिया है बस उसको दबाइए और आपका प्रेशर फुट बाहर निकल आएगा। और भी मैं आपको सेट करके दिखाती हूँ। रख दीजिए और इसको थोड़ा सा प्रेस कीजिए, एकदम सेट हो गया ये। और निकालना भी एकदम इजी है। ये बटन होल के जो कज करने का जो होता है वो वाला प्रेशर फुट है ये। ये पीको करने का प्रेशर फुट है। अभी मैं आपको कज करके बताती हूँ। इसमें थ्री टाइप के बटन के अंदर निशान दिए गए हैं, आगे पीछे और दाएं बाएं करने का। आप इसको सिलेक्ट करती जाइए और ये अपने आप करती जाएगी। बस बटन के साइज का आप निशान लगा लीजिए और फिर उसके ऊपर रख करके आराम से बना सकते हो। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ बन गया है। अभी मैं आपको पीको करके भी दिखा देती हूँ।
पिको करने के लिए आपको इसमें थोड़ा सा कपड़े को साइड से मोड़ना होता है और आगे की साइड से थोड़ा कपड़े को ऊपर उठा करके रखना है। और सी पैटर्न से मैं इसको सिलेक्ट कर लूँगी, इसी से इसका पिको होगा। आप इसको अच्छे से फिक्स कर लीजिए। और ये देखिए आसानी से हमारा पिको हो गया है। ये देखिए ये इसका रिवर्स बटन है जिसे सिलाई को आगे पीछे किया जा सकता है। ये इसकी लेंथ का है और ये स्टिच को धागे की खिंचाव को कम ज़्यादा करने का है। और साथ में ये ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है साइड में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं फ्रेंड एंड फैमिली के साथ। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।